दोस्तों गुड मॉर्निंग। क्या आपको यहाँ से नीचे जाने का कोई रास्ता दिख रहा है? बट एक्चुअल बात अगर मैं अपने दिल की कहूँ ना तो दोस्तों यही मेरे डेली अप डाउन का रास्ता है दोस्तों। कि वी डोंट हैव रोड्स, रोड हुए हैं ब्लॉक, तब जाना पड़ता है डेली यहीं से। डेली अप डाउन रूट है दोस्तों। ये देखिए किस तरह का जंगल जंगल होके जाना पड़ता है। जंगल में मंगल टाइप्स फीलिंग आती है दोस्तों। तो आइए इकट्ठे फीलिंग लेते हैं, तो एंजॉय कीजिए व्यूज़। तो लेट्स डू इट।